अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम है हकीम राना फरीद सुबहानी। मैं आपको सिर्फ 3 चीजें बताऊंगा पुरानी से पुरानी खांसी के लिए, हर किस्म की पुरानी खांसी के लिए, पेचस के लिए, पेशाब की जलन के लिए, गले की स्वेलिंग के लिए, सोजश के लिए। ठीक है, सिर्फ 3 चीजें, उससे पुरानी खांसी का भी आराम आ जाएगा बिल्कुल आपको। आप मेरा ये नुस्खा बिल्कुल आजमाए, इंशाल्लाह अल्लाह शिफा देगा। नोट कीजिएगा, उसमें बादाम का तुहम है, तुहम बादाम है 9 तोले, और उसमें 7 मुलट्ठी है 1 तोला, और उसमें गूंद कीकर है 3 तोले। ठीक है, इन तीनों का आप सफूफ कर लें। सफूफ करके इसको सुबह दोपहर शाम पानी के साथ या दूध के साथ आप इस्तेमाल कर सकते हैं। ये बिल्कुल हर किस्म की पुरानी से पुरानी जो खांसी है, जुकाम है, बंद नजला है, उसका शर्तिया ये इलाज है। हालांकि मैं इस तरह के जो नुस्खा वगैरह या मैं बताता नहीं हूं, दोस्तों के इसरार पे और काफी ज्यादा उनकी रिक्वेस्ट पे मैं ये बता रहा हूं। ठीक है, आप बिल्कुल इसको इस्तेमाल करें, क्योंकि YouTube बड़ी बड़ी इस तरह के नुस्खों से, दूसरे नुस्खों से आप हमेशा जो भी सिलेक्ट करें वो क्वालिफाइड हकीम का नुस्खा सिलेक्ट करें और उसको आप यूज करें। जिस तरह ये मैं आपको नुस्खा बता रहा हूँ, ये आप यूज करें, इंशाल्लाह आपको शर्तिया इससे आराम आएगा, शफा मिलेगी। और मुझे दुआओं में याद रखिएगा। मेरा फोन नंबर है 0300743868। अरानी दवाखाना, GT रोड, वजीराबाद। अगर कोई कॉन्टेक्ट करना चाहता है, मुझसे मंगवाना चाहता है, वो मंगवा सकता है। कोई मशवरा करना चाहता है